आपकी खांसी सिर्फ चेंजिंग वेदर की वजह से नहीं बल्कि पॉल्यूशन की वजह से भी हो सकती है। बार-बार सूखी खांसी होना, गले में इरिटेशन होना, रात में खांसी बढ़ जाना, ये वो सिम्पटम्स हैं जो आपको या आपकी किसी भी फैमिली मेंबर को हो सकते हैं। आज पॉल्यूशन के साथ-साथ रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स और एलर्जिक कफ के केसेस भी बढ़ते जा रहे हैं। ये सिर्फ इन्फेक्शन नहीं होता बल्कि आपकी वीक इम्यूनिटी और हाइपर सेंसिटिविटी का रिजल्ट होता है। इसलिए सिर्फ कफ को सप्रेस करना सही इलाज नहीं है, आपके लंग्स और इम्यूनिटी को भी बूस्ट करना बहुत ज़रूरी है। होम्योपैथिक एक पर्सनलाइज्ड ट्रीटमेंट प्रोवाइड करता है हर पेशेंट के लिए, जो सिर्फ आपकी खांसी को ठीक नहीं करता बल्कि आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। इसलिए आज ही होम्योपैथी अपनाएं। स्टे हेल्दी विद होम्योपैथी।